तो भाई आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से अपने घर की रूफ पर आप एक स्मॉल स्केल बॉयलर शेड स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको चाहिए एक रूम जहाँ पर प्रॉपर छत और एक बाउंड्री वॉल हो, और सबसे इम्पोर्टेंट शेड में विंडोज होना तो बहुत ही जरूरी है ताकि आपके शेड में एक तरफ से फ्रेश एयर एंटर हो सके और दूसरी तरफ से गर्म हवा शेड के बाहर जा सके। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि आजकल गर्मी बहुत ही ज्यादा हो रही है, तो इसीलिए अपने शेड में हमने 1, 2, 3 और 4 फैन लगाए हुए हैं ताकि हमारे ब्रॉयलर बर्ड्स को मिले एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट। और इन 600 ब्रॉयलर्स को फीड डालने के लिए हमें चाहिए तकरीबन 20 फीडर्स ताकि ये सारे ब्रॉयलर्स अच्छे से फीड खा लें और इनमें से कोई भी भूखा ना रहे। और इस फीड को कंटेमिनेशन से बचाने के लिए एक प्रॉपर स्टोर होना तो बहुत ही जरूरी है। और सबसे लास्ट आपको चाहिए एक वेट स्केल ताकि अपने ब्रॉयलर्स की ग्रोथ डेली की आप मॉनिटर कर सकें। अगर वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर देगा। साथ ही अगर हमसे पोल्ट्री फार्मिंग सीखना चाहते हैं तो